का मौसम जब आता है तो मौसम बदलने के कारण खांसी सर्दी हो जाती है, जिससे कि कफ निकलता है, सूखी खांसी बनती है। तो उस समय आप अदरक का रस और शहद मिलाकर दोनों को नित्य प्रतिदिन 1 चम्मच पिएंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। काली मिर्च को महीन पीस लें और उस पाउडर में भी शहद मिलाकर खाने से भी फ़ायदा होता है। और आप यदि अदरक के रस में तुलसी डालकर उसे शहद के साथ खाएं तो वह भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए ओम साई राम।